हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग। होपफुली आपको बहुत अच्छे होंगे और आई थिंक आप लोगों को मेरी वीडियोस पसंद आ रही होंगी। आज हम करेंगे साउंड ऑफ ए। ए का साउंड क्या है? ए मतलब लंबा। आज हम करेंगे साउंड ऑफ ए। ए ट। इसको हमने बच्चे को जब बेसिक सिखा रहे थे हम बिग अल्फाबेट स्मॉल अल्फाबेट्स, उसके बाद हमारे साउंड स्टार्ट हो जाते हैं। हमारे जैसे हमारे वोवल्स हैं, वोवल्स के ही कितने साउंड्स हैं? 5। ए ई आई ओ यू। हम ये साउंड्स करेंगे। अब इसमें हमारा क्या है? ए। पहले हम ए साउंड करेंगे। ए का फोनिक साउंड क्या है? ए ट। ए ट। इसको हम पढ़ेंगे ए, इसको हम जोड़ के लिखेंगे ए ट, एट। अब एट से क्या बन जाएगा? ये देखिए ब। बी का फोनिक साउंड है ब। ब ए ट। आप अपने बच्चे को ऐसे सिखाइए धीरे धीरे ताकि वो इजीली सीख सके। ब ब ए ट। तो क्या बन जाएगा ये हमारा? ब ए टू, बैट। म ए टू, म। अब हम इसको जोड़ेंगे म ए टू, मैट। क ए टू, cat, cat। फ। एक का साउंड के फ। फ ए टू, फ ए टू, फैट। र ए टू, र र एट। तो हम इसको क्या बोलेंगे? आर का साउंड है र। र एट, रैट। स एट। तो क्या हो जाएगा? सेट। स एट, सेट। ये है हमारे साउंड ऑफ ए। इसमें हमारे बहुत सारे हम जोड़ जोड़ के लिख सकते हैं। एट, एम, एन, ए आर। मैं धीरे धीरे आपको ये सारे करवाऊंगी। आज हमने करा है ए ट, साउंड ऑफ ए ट। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।